तो हमें समझ ही नहीं आ रहा था हम लोग कैसे जाएं। फिर हम लोगों ने सोचा चलो ओला कर लेते हैं, ऑटो। उसके बाद हम लोग फाइनली पहुंच गए थे स्टेशन। और यार हम ना शायद करेक्ट टाइम पे पहुंचे थे, 1-2 मिनट ही हम लोग को वेट करना पड़ा, उतने में ट्रेन आ गई थी। बाल बाल बच गए थे हम लोग, क्योंकि लास्ट टाइम पे सब कुछ किया था हम लोग ने। उसके बाद हम लोग को यार फाइनली सीट भी मिल गई थी कोइंसिडेंस, और ट्रेन बहुत ज़्यादा खाली थी। तो यार मेरे को तो ऐसा हो रहा था कि मैं सो जाऊँ, बट हाँ थोड़ी देर में लेटी भी, बट वही है ना, लोग आते रहते हैं तो फिर मुझे इतना कंफर्टेबल फील नहीं हुआ। तो मैं उठ के बैठ गई। यार मैं इस टाइम पे मुझे ऐसा लग रहा था जल्दी से हम लोग पहुंच जाएं। फिर धीरे धीरे करके मैंने अपना टाइम पास किया, वहाँ पे थोड़ा लेटने की भी कोशिश करी, मैंने आपको बोला था, बट मैं वापस से उठ गई थी।